नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों ये फोर्ड है इको स्पोर्ट्स पेट्रोल 1.0। तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम है कि उसके अंदर इग्निशन स्विच ऑन करने के बाद गाड़ी थोड़ा टाइम के बाद गाड़ी चलती है तो गाड़ी का मतलब रफ़ आइडल है उसका, और पुअर एक्सीलरेशन है, और इंजन चेक लाइट 2 बार ब्लिंक होती है, और इग्निशन स्विच ऑन करने के बाद गाड़ी ज़्यादा वाइब्रेशन होती है। तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, और एक बार गाड़ी चालू करके भी दिखाता हूँ कि इसके अंदर जो प्रॉब्लम है। एक बार गाड़ी स्टार्ट कर, तो गाड़ी तो स्टार्ट होगी, लेकिन जैसा भी इसका मैं एसी ऑन करूँगा तो ये गाड़ी इंजन पूरा वाइब्रेशन करना चालू हो जाएगा। तो गाड़ी अपनी स्टार्ट है, लेकिन जैसा भी अपन इसका एसी ऑन करेंगे तो इसके अंदर जो इंजन मिसफायर होना चालू हो जाता है, और ये इसमें जो स्टीयरिंग है उसमें भी फीलिंग होता है वाइब्रेशन। तो मैं एसी ऑन करके देखता हूँ। तो मैंने एसी ऑन कर दिया, तो यहाँ पे उसका वाइब्रेशन चालू हो जाएगा। और जैसा भी मैं गाड़ी ज़्यादा चलाऊँगा तो इसके अंदर जो चेक लाइट है इसका, वो चेक लाइट यहाँ पे ऑन हो जाएगा, थोड़ा सेकंड के लिए ब्लिंकिंग होएगा, और यहाँ पे फॉल्ट कोड उसका जनरेट होएगा। तो अभी फ़िलहाल इसके अंदर नो डीटीसी है, लेकिन इसका मैं एक ट्रायल मारने के बाद उसके अंदर चेक लाइट आ जाएगी और यहाँ पे फॉल्ट जनरेट हो जाएगा। तो पहला मैं ड्राइव करके देखता हूँ। गाड़ी अपन रनिंग होती है तो ये चेक लाइट यहाँ पे ब्लिंक करना चालू कर दिया, और उसके बाद इंजन मिसफायर भी हो जाता है इसका, और यहाँ पे स्कैनर के ऊपर उसका फॉल्ट कोड भी आ जाएगा। तो देखते हैं स्कैन करके क्या फॉल्ट आ रहा है। तो उसको एक बार स्कैन करते हैं, और इसका आरपीएम भी अभी 1000 के ऊपर चला गया, और थोड़ा फ्लक्चुएशन होएगा आरपीएम। तो यहाँ पे देखते हैं स्कैन करके कि इसके अंदर क्या फॉल्ट कोड आ रहा है, और इंजन भी वहाँ पे उसका वाइब्रेशन चालू हो जाएगा, मतलब इंजन मिसिंग हो रहा है अभी। तो अभी सीधा स्कैन करते हैं और देखते हैं स्कैनर के ऊपर क्या फॉल्ट कोड आ रहे हैं। और यहाँ पे कुछ फंक्शन इसका जो इसका पैरामीटर है लाइव डाटा में, या फिर डाटा स्ट्रीम बोलते, उसमें उसका 2-3 फंक्शन उनका अलग से दिया हुआ है। तो वो भी बताऊंगा कि लाइव डाटा में नहीं है कुछ, उसका जो पैरामीटर नहीं बताते तो आपको कैसा चेक करने का। इग्निशन स्विच ऑन है अपना। प्रोसेस हो रहे हैं। तो यहाँ पे जाएंगे, सिस्टम सिलेक्शन में डायरेक्ट जाएंगे, और अपन इसको पीसीएम में पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल में अपन क्लिक करेंगे। देखते हैं। और यहाँ पे रीड फॉल्ट कोड देखेंगे। सेकंड ऑप्शन में जाएंगे, अपना इंजन चालू है, इंजन रनिंग, ओके करेंगे। तो यहाँ पे फॉल्ट कोड आ गया उसका, कि यहाँ पे बता रहे हैं डिटेक्ट रैंडम मिसफायर। तो ये अपना मिसफायर हो रहा है इंजन, तो उसका फॉल्ट कोड आ गया। मिसफायर डिटेक्ट इन सिलेंडर 1, तो सिलेंडर 1 का मिसफायर है बता रहे, और ये भी सिलेंडर 1 ही बता रहे। तो अपने को सिलेंडर 1 को कैसा चेक करने का वो भी आपको मैं प्रोसेस दिखाता हूँ कि इसके अंदर मतलब क्या प्रॉब्लम है। तो जाता हूँ बैक,
और यहाँ पे जाएंगे अपन देखें डाटा स्ट्रीम में जाएंगे तो यहाँ के इसके अंदर आपको कॉइल चेक करने का, इग्निशन कॉइल चेक करने का उसमें पैरामीटर नहीं है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे किधर भी आपको दिखाई नहीं देगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आना है और बैक आके आपको जाना है OBD फंक्शन में। तो यहाँ पे उसको क्लिक करता हूँ, यस। और यहाँ पे ओके करूँगा। ओके करने के बाद दूसरा इंटरफेस खुला है। तो इसके अंदर भी बहुत सारा आ गया। तो यहाँ पे आपको जाने का है टेस्ट रिज़ल्ट में, ऑन बोर्ड मॉनिटरिंग टेस्ट। तो इसमें जाता हूँ मैं। तो यहाँ पे जैसा भी गया तो इसके अंदर इसका अलग से ऑप्शन खुला। तो यहाँ पे मिसफायर सिलेंडर 1, मिसफायर सिलेंडर 2 और मिसफायर सिलेंडर 3 इसका अपन डाटा चेक कर सकते हैं। तो इसके अंदर भी आपको कंफर्म हो जाएगा कि इसके अंदर क्या चीज़ का फॉल्ट है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। पहला मैं 3 नंबर दिखाता हूँ, क्यों तो 3 में ये आ गया टेस्ट वैल्यू 0। तो यहाँ पे जो टेस्ट वैल्यू 0 है वो 0 ही आना चाहिए। इट मीन्स ये बराबर है। इसमें नेक्स्ट करता हूँ मैं, टेस्ट वैल्यू 0, इट मीन्स ये ओके। आपको फॉल्ट कैसा पकड़ने का वो भी बताता हूँ। तो इसको अभी जाता हूँ बैक। ये टेस्ट वैल्यू 0 आना चाहिए। अभी जाऊँगा मिसफायर सिलेंडर नंबर 2। तो यहाँ पे भी टेस्ट वैल्यू इसका 0 बता रहा है। और सेकंड में देखूँगा नेक्स्ट में, तो यहाँ पे भी टेस्ट वैल्यू 0 बता रहा है। लेकिन आप 1 नंबर का देखेंगे तो इसका जो फॉल्ट कोड आ रहा है, इसके अंदर 1 नंबर का फॉल्ट कोड आता है। तो उसको 1 में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे उसका रीडिंग चेंज हो गया। तो यहाँ पे इसका आ रहा है 598। तो यहाँ पे इसका 0 आना चाहिए। और इसके अंदर प्रॉब्लम है, यहाँ पे भी 353 आ रहा है। तो कभी भी ऐसा स्कैनर पे उसका फॉल्ट कंफर्म करने का है तो आप ये ऑप्शन में भी जाके चेक कर सकते हैं। तो ये इसका जो है टेस्ट वैल्यू आ रहा है 598। तो यहाँ पे इसको 0 आना चाहिए। और आगे का भी एक बार वायरिंग चेक करके ये फॉल्ट को क्लियर करेंगे। तो करता हूँ मैं बैक। तो इंजन पूरा वाइब्रेशन हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट है अपनी। तो इसका पहला वायरिंग चेक करूँगा 1 नंबर सिलेंडर का, उसके बाद देखेंगे आगे का स्टेप। तो ये 3 सिलेंडर है। तो इसके अंदर 3 कॉइल है। तो अपन पहला जो 1 नंबर में जो फॉल्ट कोड आ रहा है तो इसका पहला अपन वायरिंग चेक करते हैं। तो इसका मैं कपलर खोल देता हूँ। और यहाँ पे तो पहला मैं देखूँगा कि इसमें इग्निशन स्विच का करंट आ रहा है क्या। तो यहाँ पे पहला इग्निशन स्विच का करंट देखता हूँ। इग्निशन स्विच ऑन कंडीशन में। तो यहाँ पे मैंने इसको ग्राउंड कर दिया। तो ग्राउंड देने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि इसके अंदर मेन आ रहा है। इसमें इग्निशन स्विच का करंट देखेंगे। इधर पकड़, इधर, हाँ। तो यहाँ पे देखेंगे, तो यहाँ पे इसका
इग्निशन स्विच का करंट आ रहा है। अभी देखेंगे ग्राउंड, तो इसके लिए मैं यहाँ पे मेन में इसको लगाता हूँ और देखेंगे इसके में ग्राउंड आ रहा है क्या। तो यहाँ पे अपन उसका ग्राउंड चेक करते हैं। तो यहाँ पे इसका ग्राउंड भी आ रहा है। और बचा है तीसरा वायर सिग्नल का, पल्स का, वो भी देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर का उसको 20 DC में सेट करना है और यहाँ पे उसका थर्ड वायर, मतलब एक में मेन, एक में ग्राउंड और एक में पल्स वाला वायर है, उसको अपन चेक करेंगे। तो यहाँ पे मैं बैटरी को यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ और देखेंगे तो यहाँ पे 7.2 आ रहा है। इट मीन्स ये इसका सप्लाई भी बराबर है। तो अभी सप्लाई बराबर है, तो अपन इसका कॉइल चेंज करके देखेंगे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है क्या, और उसका जो रीडिंग उसमें 0 आ रहा था वो भी आ रहा है क्या, वो भी चेक करेंगे। तो इसका इग्निशन कॉइल लेके आया हूँ मैं, आफ्टर मार्केट वाला है। तो एक बार कॉइल नया डाल के देखते हैं। हमारे में नहीं है, हमारे में नहीं है लोड बता रहा हूँ। अरे मुन्ना भाई क्या है ना। तो यहाँ पे मैंने दूसरा कॉइल फिक्स कर दिया। तो अपना गाड़ी स्टार्ट है और यहाँ पे देखेंगे कि इसका जो पैरामीटर है वो चेक करेंगे अपन OBD फंक्शन में। लास्ट ऑप्शन में देखते हैं, कंटिन्यू करते हैं, ओके करेंगे और यहाँ पे देखेंगे जो ऑनबोर्ड मॉनिटरिंग टेस्ट है उसमें चेक करेंगे कि उसका जो वैल्यू है वो 0 आ रहा है क्या। तो ये मिसफायर सिलेंडर है 1, तो उसका रीडिंग पहला चेक करते हैं। तो यहाँ पे इसका 0 आ रहा है, टेस्ट वैल्यू 0। उसमें नेक्स्ट करूँगा तो भी 0 ही आना चाहिए। तो यहाँ पे भी उसका 0 आ रहा है, जो पहला अबव 500 के आसपास आ रहा था। तो ये अपना सिस्टम क्लियर हो गया। आपको मैं इसके लिए आपको मैं सेकंड का भी दिखाता हूँ। सेकंड में भी 0 आ रहा है और आपको मैं थर्ड में भी दिखाता हूँ। ये 3 सिलेंडर है, तो यहाँ पे भी इसका टेस्ट वैल्यू 0 आ रहा है। तो वैल्यू से भी आप पता कर सकते हैं कि इसके अंदर कौन सा सिलेंडर मिसफायर हो रहा है, मतलब कॉइल का फॉल्ट रहेगा तो आपको पता चलेगा। और ये अपना जो AC डालने के बाद लोड में ये जो वाइब्रेशन हो रहा था, तो ये अपना इंजन स्मूथ हो गया और स्टीयरिंग का वाइब्रेशन भी ख़त्म हो गया। आपको मैं बाहर से भी दिखाता हूँ। तो ये अपना इंजन स्टार्ट है, AC ऑन है, लेकिन ये अपना वाइब्रेशन ख़त्म हो गया। मतलब ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया रहेगा। जय हिंद दोस्तों।